दोस्तों, आपने तो हॉरर मूवी देखी होगी जिसके बैकग्राउंड में एक डरावना आवाज आता है, लेकिन ये आवाज होता है इस इंस्ट्रूमेंट जिससे हॉरर मूवी के लिए साउंड इफेक्ट तैयार किया जाता है, जो कि यूज होता है मूवी के बैकग्राउंड में। और 95% साउंड्स इस इंस्ट्रूमेंट से तैयार किया जाता है।